हरे कृष्णा दोस्तों। जिन लोगों को कान से कम सुनाई देता है या कान में आवाज़ आती है, टिनाइटस है, उनके लिए मैं कुछ एक्सरसाइज बता रहा हूँ आपको। बहुत ही कारगर एक्सरसाइज है, सिंपल एक्सरसाइज है। आप कहीं भी बैठ के कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं। इस तरीके से वी शेप बनाइए आप उंगलियों में और कान की तरफ ले जाइए और इस तरीके से मसाज कीजिए दोनों कानों में। यह केवल 1 मिनट के लिए आपको करना है। अगर आपके पास समय है तो आप हल्का सा सरसों का तेल मामूली लगा के भी कर सकते हैं। सेकंड स्टेप में आपको अपना मुंह बंद रखना है और